हाय दोस्त, हाय दोस्त। छोटे छोटे छोटे, इधर आ इधर आ। ये हमारा छोटा उस्ताद छेरू छेरू, छोटा सा क्यूट सा बेबी है ना। क्यूट है ना, क्यूट है ना, क्यूट है ना। सो हमारे फैमिली मेम्बर ये भी है। एक ये दोनों बड़ी है, वो इसका बच्चा है। वो एक बैठी है, उसके इधर वाला बच्चा है। ये हमारे घर पे आते हैं इनको खिलाने के लिए।